ताऊ मम्मी कह रही आप टीवी इन्वर्टर पर कह रहे करवाने में। हाँ बेटे, मैं टीवी देख रहा हूँ, लाइट चली जा बीच में, इसलिए मैं सोच रहा हूँ कि इन्वर्टर पर करवा लूँ। पर ताऊ फिर इन्वर्टर खत्म हो जाएगा ना। अरे नहीं, बंद कर दे करूँगा, मैं बंद कर दे करूँगा। ताऊ मैंने एक बात बताओ, हाँ पूछ बेटे, क्या पूछना। जे आप इन्वर्टर पर चले करेगा टीवी, लाइट जाया करेगी, बंद कर दे करोगे, फिर इन्वर्टर पर करवाया ही क्यों रहे।